दोस्तों, बालों में फूल और कातिलाना अदाएं। पवन सिंह की हार पर ऐसी दिखी अक्षरा सिंह। हम आपको सब बताएंगे, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को प्यारा सा लाइक शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब के बटन को जरा तेजी से हिला दीजिए। तो आपको बताते चले, भोजपुरी सिनेमा के पावर स्टार कहे जाने वाले पवन सिंह इस बार चुनावी मैदान में उतरे थे, मगर उन्हें यहां हार का सामना करना पड़ा। उनकी इस हार से फैंस और करीबियों को बहुत बड़ा झटका लगा है, मगर कभी उनकी करीबियों में ही गिनी जाने वाली अक्षरा सिंह को इस हार से कोई खास फर्क नहीं पड़ा है, ऐसा उनकी तस्वीरों से साफ झलक रहा है। भोजपुरी सिनेमा की खूबसूरत अदाकारा अक्षरा सिंह ने बीते दिनों सोशल मीडिया पर शानदार तस्वीरें अपलोड की। एक तस्वीर में वे सफेद रंग की स्कर्ट और टी शर्ट में नजर आ रही हैं, वहीं उन्होंने एक काला चश्मा भी लगाया हुआ और कान के पास बालों में फूल भी लगाया हुआ है। अक्षरा की कातलाना अदाएं देखने लायक है। एक्ट्रेस ने एक पाउड बनाया हुआ है। लोकसभा चुनाव के दौरान बिहार की काराकाट सीट सबसे हॉट सीट थी। यहां एनडीए गठबंधन के उम्मीदवार उपेंद्र कुशवाहा के खिलाफ पवन सिंह मैदान में उतरे थे। इन दोनों के अलावा लेफ्ट के राजा राम सिंह के बीच त्रिकोणीय मुकाबला था। महागठबंधन के राजा राम सिंह ने पवन सिंह को करारी शिकस्त दी, तो वहीं पवन सिंह की हार से अक्षरा सिंह को कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा है। एक्ट्रेस ने यही नहीं बल्कि एक और तस्वीर पोस्ट की, जिसमें वे ग्रीन रियान रंग की ड्रेस पहने दिख रही है। अक्षरा ने ड्रेस के आगे के बटन खोले हुए हैं, साथ ही वे अपने क्लीवेज भी फ्लॉन्ट करती नजर आ रही हैं। इस तस्वीर में उनकी ब्लैक रंग की ब्रा भी दिख रही है। अक्षरा के इस लुक को देखकर फैंस उन पर दिल हार रहे हैं। बताते चले कि इन तस्वीरों को देखने के बाद साफ लग रहा है कि अक्षरा सिंह पवन सिंह की हार के बाद काफी खुश है। एक वक्त पर दोनों काफी अच्छे दोस्त हुआ करते थे, मगर फिर दोनों के रिश्ते में दरार आ गई। अब दोनों काफी बदल गए हैं। अब दोनों के रिश्ते में काफी दरार आ गई है। वहीं पवन सिंह की बीवी ज्योति सिंह ने भी कई बार अक्षरा पर उनके और पवन के रिश्ते में आने का भी इल्जाम लगाया है। दोस्तों, अक्षरा सिंह के इस तरह के बर्ताव पर आपको क्या लगता है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इस तरह की वीडियोज के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।